तो हेलो वेलकम गाइस, क्या हाल है सब दोस्त? खैर होगी मन कर दो दोस्तों। आज की वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो कि वीडियो एडिटिंग में कुछ फनी साउंड, कुछ सैड साउंड या कुछ जो आजकल ट्रेंडिंग में वीडियो के अंदर साउंड चलते हैं, हा हा वगैरह हो गया या हंसी वगैरह हो गई, किसी किस्म के आप साउंड लेना चाहते हैं तो आपको किसी भी वीडियो से कॉपी करके उससे एडिट करके नहीं लेने हैं। मैं सिंपली आपको एक वेबसाइट बताऊंगा, उस पर जाके आप लोगों ने जितने मर्जी कोई 2-3 हज़ार ऐसे साउंड है जहाँ से आप डाउनलोड करके अपने वीडियो में एडिट कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले आपसे अपील किया कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो आप लोगों ने यहाँ क्रोम पे सर्च करना है और यहाँ सर्च बार में लिखना है जी माय इंस्टांस, इस तरह, ठीक है। तो यस करना है। उसके बाद पहले वेबसाइट पे क्लिक करना है और ये देखें ये कितने आपके सामने साउंड आ चुके हैं। या जिस पे क्लिक करेंगे आप इनको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखो, ठीक है। इस तरह आप लोगों ने यहाँ से डाउनलोड कर लेने हैं। तो यहाँ भी एक इंस्टॉल ऐप, बिल्कुल इंस्टॉल ऐप भी आप कर सकते हैं। तो फाइनली मैंने आपको मुकम्मल सारे साउंड बता देंगे, यहाँ से आप लोगों ने डाउनलोड कर लेने हैं। डाउनलोड करने के बाद आप लोगों ने अपनी वीडियो एडिटिंग में जारी कर दें, ठीक है। तो आप लोगों से अपील है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, प्यारा सा कमेंट करें।